देखो, जब भी तुम्हें हिचकी आती होगी तो तुम्हें लगता होगा कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड तुम्हें याद कर रही है, लेकिन ऐसा नहीं है मेरे दोस्त। चलो मैं तुमको बताता हूँ। देखो, ये है तुम्हारा फेफड़ा, ये है तुम्हारा डायाफ्राम और यहाँ पे है तुम्हारा ग्लोटिस मसल्स। अब जब तुम सांस लेते हो और छोड़ते हो तो ये तीनों आपस में तालमेल बनाकर कुछ इस तरह से काम करते हैं। लेकिन जब तुम ज़्यादा खाना खा लेते हो या फिर कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पी लेते हो तो तुम्हारा जो पेट होता है कुछ इस तरह से फूल जाता है, जिसकी वजह से डायाफ्राम को सही से काम करने का स्पेस नहीं मिल पाता है, जिसकी वजह से इन तीनों का जो आपस का तालमेल होता है वो बिगड़ जाता है। जब तुम सांस लेते हो तो ये जो ग्लोटिस मसल्स है अचानक ही बहुत तेजी से बंद हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे अंदर से हिचकी की आवाज़ आती है।